आज आम ये रेसिपी बनैबा जो रेसिपीर ना मुझे जानी माने एटा सस्पेंस अच्छी मु तो जानी बस आपन को टिके मजा करूली। तो जो जो माने ये रेसिपी माने यही फलर ना जानी तो मते निश्चय कमेंट रे जनइबे ये रेसिपीटी कौन बनब और सहित यहाँ क्यों फल बा क्यों शाग तो निश्चय कमेंट रे जनइबे। तेबे चलतु स्टार्ट करिबा रेसिपी को। नमस्कार दर्शक बंधु मु गायत्री आपण समस्त को त्रिशास किचन चैनल को पुणी थे बहुत बहुत स्वागत करुचे। तो यही रेसिपी जिते आम बनइबा ना आपड़ चाहिए आर ये मंजी को काढ़ी पारे अबा ताकू एपरी चोपा टाइप नहीं बनई पारे। तो मुझे सस्पेंस रखुची ये रेसिपीर ना रेसिपी तो जानी तार थंबनेल देखिकी तथापि मु कहूची जो जो पटे आपण मैंने देखुंत वीडियो को यही फलटीर ना कौन निश्चय मत कमेंट जनइबे निहाती जनइबे। आउ यही जो आमर ये रेसिपीटा बनइबा ना यही फलटी बहुत परिमाण रे कैल्शियम मैग्नीशियम पोटासियम थाए आउ इथरे जलीय अंश अधिक थाए। तो निहाती यही खरा दिन आपण मैंने ये रेसिपी को घरे बनातु जदि आपण साइड रे मिलूचे ये प्रबल। तो ये आम प्रस्तुत करवा से गोटे कड़ाई गरम कर देछि से तेल अल्प टिके पकई सोरिष जीरा पकई नबा ता सहित किछि पियाज पकई ताको भल भाबरे भाजी नबा। पियाज टिके भाजी सारा पर आम जो ताकू सब सफा कर रखी थे पकई घोड़े नबा तापर अल्प समय घोड़े सारापर ढांकुणी काढ़ा। एवं से स्वाद अनुसार लुण ऐड करवा लुण आउ हलदी दे भल भाव गोले नबा। आपड़ चाहती यही स्किन को काढ़ी पारी तार केवल मंजी को भाजी पारे। ये मुझे सबुतक भाजी देती जेहेतु गोटे साग टाइप होता है। तो ये बहुत सारा पानी बाहरी थाए तेणुक हाई फ्लेम ही भाजीबे। देखो ये भाव टिके खेल नबा जहाद्वारा कि तार पानी टिके शीघ्र मरीज आठ टिके सुखा सुखा हो सारा। देखो सीझी कि नहीं आम ये चेक कर नबा। तो ये तो सीझी आसला आम से सब मसला ऐड करवा स्वाद अनुसार लंका गुंड ता सहित ये देदेबा कि चिकेन मसला। तो यू को भल भाव पकई देला तार जो फ्लेवर टी बहुत बढ़िया बास्नारे आसीज। एवं को भल भाव गोलई नबा गोलई सारापर पुणी या खेल नबा जेहेतु एथरू पानी थिला आउ ये टिके भेंडी भजा टाइप हो भल भाव खेल नबा। आउ ये आमर शीघ्र शीघ्र रेडी हो गला भजा रेसिपी। तो आपको मुझे सर्व करुँची देखो ठंडा है आर लुक किपरि आसूची आपर्यंत आपण मानक जनईनी रेसिपीर ना कौन जदि रेसिपी भल लगी था लाइक शेयर सब्सक्राइब करें।